इस वीडियो में आज मैं आप लोगों को दिखाऊंगा। आज सुबह से बारिश हो रहा है और बार बार, और उसके बाद में धूप भी रह रहा है, फिर भी हल्की बारिश हो रही है। और किस तरीके से अभी यहाँ से देख रहे हैं ना, बादल बिल्कुल भर चुका है पानी से। तो बैक कैमरे से मैं दिखाने की कोशिश करूँगा आप लोगों को, और कैसे यहाँ बार बार बारिश हो रहा है। तो वो चीज़ देखने के लिए आप लोग मेरे वीडियो में बने रहे। शुरू करते हैं। ये अभी